Hey guys, it's VJs here and welcome back to your channel VJs Stuff. So guys, आप जो ये मेरे सामने देख रहे हैं इसे हम ब्रेक असेंबली बोलते हैं। और इस ब्रेक असेंबली को लोग बाग क्या खोल लेते हैं और खोलने के बाद जब इसको क्लीन करते हैं अपने ब्रेक पैड्स को, और इसके बाद क्या जब इसको लगाते हैं तो लगाने में काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसको हम वापस कितने सही तरीके से लगाते हैं ताकि आपके जो ब्रेक्स है ब्रेक्स की ट्यूनिंग काफ़ी अच्छे से प्रॉपर रहे, आपके ब्रेक पैड्स टकराए नहीं। तो सबसे पहले आपकी जो ब्रेक असेंबली है इसको क्लीन करने के बाद आपका जो ब्रेक वायर है उसको इस सेक्शन में आप इंसर्ट करके आप अपने बस ब्रेक में डाल दीजिए। इसको पूरी तरह टाइट नहीं करना है, इसको बस लूजली बस थोड़ा हैंग कर लेना है। ये देखिए इसका जो स्क्रू रहेगा, स्क्रू आप इसमें लगा के आप इसको ऐसे थोड़ा सा टाइट करके छोड़ दीजिए। और उसके बाद अपने जो ब्रेक पैड्स हैं उस पैड्स को अच्छी तरह उसके असेंबली में लगा के ये देखिए इस ब्रेक असेंबली में इसको इंसर्ट कर दीजिए। और इस होल को मैच करते हुए इसकी जो लॉक पिन आती है उस लॉक पिन को इसमें इंसर्ट करके इसको लॉक कर दीजिए। ये देखिए आपने ओपन करने के लिए जो प्लायर यूज़ करा है उसी प्लायर से इसको वापस लॉक कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से आप इसको बेंड करेंगे तो ये लॉक हो जाएगा। ये देखिए और हमारे ब्रेक पैड्स लग गए हैं। अब उसके बाद हम हमारी जो ब्रेक असेंबली है उसको हम हमारे ब्रेक रोटर पे फिट कर देंगे। ये देखिए ब्रेक रोटर पे अच्छे से फिक्स करने के बाद हमारे जो ब्रेक असेंबली के जो स्क्रूज हैं उसको हम वापस लगा देंगे। ये देखिए अब इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है आपको, बस थोड़ा सा लूज़ रखना है ताकि ये थोड़ा मूव हो सके, ताकि हम इसको एडजस्ट कर सकें। ये देखिए कुछ इस तरह से। और आपको अब क्या करना है, जो ब्रेक पैड्स हैं और डिस्क रोटर है उन दोनों के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है, बिल्कुल मिनिमम डिस्टेंस रखना है ताकि बस उसको वो रब ना हो। अगर वो रब होंगे तो आपको राइड करते टाइम क्या ना वो उसके घिसने की आवाज़ बार बार आती रहेगी। तो इसलिए हमेशा मिनिमम डिस्टेंस रखते हुए इसको टाइट कर देना। आपकी ब्रेक असेंबली को देखिए इस तरह से कुछ एडजस्ट कर लीजिए और उसके बाद आप इसको टाइट कर दीजिए। ये देखिए अब मैं इसको व्हील को घुमाऊंगा तो उसमें टच होने की आवाज़ नहीं आ रही है। और अगर टच होने की आवाज़ आती है तो ये सामने जो एडजस्टर दिख रहे हैं तो इस एडजस्टर की मदद से आप इसको आपके ब्रेक वायर को एडजस्ट कर सकते हैं, थोड़ा लूज़ कर सकते हैं या फिर टाइट कर सकते हैं, ताकि आपका जो ब्रेक पैड है वो अंदर की तरफ चले जाएगा और थोड़ा डिस्टेंस और कम हो जाएगा। या अगर रब हो रहा है तो उसको लूज़ कर लीजिए ताकि आपका जो डिस्टेंस है वो दूर हो जाएगा। चलिए गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।